हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आशा करता हूँ आप सब मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज का विषय है सर्दी, खांसी, बुखार और एक टीबी का रोग होता है। दोस्तों, टीबी बहुत भयानक रोग होता है। ये अगर ध्यान नहीं दिया जाए तो इसमें मौत भी हो जाता है लोगों का। तो उसके लिए दोस्तों मैं छोटा सा नुस्खा बता रहा हूँ, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा उससे। लोग जो है बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगा। उसके लिए दोस्तों क्या करना है, दालचीनी होता है दोस्तों, दालचीनी को पीस कर बिल्कुल बारीक चूर्ण करके 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम शहद के साथ ले सकते हैं। शहद अगर है ना, शहद के साथ ले सकते हैं या गुड़ मिला सकते हैं। अगर जिस किसी को भी अगर गुड़ मिलाना हो तो गुड़ मिला सकते हैं दोस्तों। शहद या गुड़, दालचीनी जो है बारीक पीस लेना है दोस्तों, बिल्कुल बारीक, है ना। उससे क्या होगा, आपके गले में फंसेगा नहीं दालचीनी जो है। इसलिए बोल रहा हूँ दोस्तों, बारीक चूर्ण करके 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम शहद के साथ ले सकते हैं, गुनगुना पानी में ले सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ किसी को भी अगर ऐसा परेशानी हो तो यूज करके देख लेना दोस्तों, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। सस्ता है, सुंदर है और बहुत अच्छा रिजल्ट है, कारगर है ना। 101% जो है फायदा करेगा दोस्तों। आशा करता हूँ किसी को भी अगर ऐसा परेशानी हो तो यूज करके देखना दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।